हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम जानेंगे आस्थाकाइंड सिरप के बारे में। आस्थाकाइंड सिरप खांसी के लिए होता है। इसका यूज़ आप खांसी के लिए कर सकते हैं। आपको कैसी भी खांसी हो, एलर्जी के कारण खांसी हो या ड्राई कफ, सूखी खांसी हो, उस कंडीशन में आप आस्थाकाइंड सिरप का उपयोग कर सकते हैं। ध्यान रखें, इस सिरप का उपयोग आप 10 साल से बड़े बच्चों या 10 व्यक्ति में ही कर सकते हैं। दवाइयों की ऐसी ही और जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।